मैं दर्शकों खबर ते विचार प्रोग्राम लैके तुहाडी सेवा च हाजिर हाँ। मेरे नाल हाजिर ने सरदार जसपाल सिंह जी हेरा, मुख संपादक रोजाना पहरेदार। प्रोग्राम शुरू करने तो पहला आओ फतेह दी सांझ पाईए। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। हेरा साहब जी, अज दी जिहड़ी बहुत ही अहम खबर आ वो है कि कैलिफोर्निया की असैम्बली ने 1984 के सिख कतलेआम लई भारत सरकार नूं दोषी मन्निया, ये बारे तुहाडा की कहना है? अरजीत सिंह जी, जिस तरह जिहड़े साडे सिख भाईचारा विदेशां दी धरती ते बैठा, उन्हां वल्लों निरंतर ये जतन किया जा रहा सी कि जिस भी उह देश च बैठे ने उस देश की पार्लीमेंट जां जिस सूबे च बैठे ने उस देश की उस सूबे की जिहड़ी विधानसभा असैम्बली आ, ਉਹ ਜੋ ਕੁਝ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵਾਪਰਿਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਕਾ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਵੰਬਰ 1984 ਦਾ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਬਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵ ਦਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਵਾ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮਤਲਬ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰੇ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ। ਸੋ ਇਹ ਨਿਰੰਤਰ ਕਨੇਡਾ ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੱਲ ਚੱਲੀ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੱਲੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਹੋਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੱਲੀ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਨਿਰੰਤਰ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੋਦੀ ਕਨੇਡਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਕਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਕੇਸ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਤੇ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸੰਮਣ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਸੀ, ਪਰ ਕਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹ ਸੰਮਣ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਰੋਕਤੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਖਬਰ ਆਈ ਆ ਕਿ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੇਟ ਆ, ਸੂਬਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ, ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਇਹ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਕਿ 1984 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਿੱਧੇ ਰੂਪ 'ਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੋਸ਼ੀ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ MLA ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ 3 MLA ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਤਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉਸ ਕਤਲੇਆਮ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹ ਕਤਲੇਆਮ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ, ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਉਹ ਕਤਲੇਆਮ ਹੁੰਦਾ ਦੇਖਦੀ ਰਹੀ, ਉਲਟਾ ਉਹਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ, ਕਾਤਲਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ, ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਹਮਾਇਤ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ। ਸੋ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ 1984 ਦੇ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਆ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਸ਼ੀ ਆ। ਸੋ ਕਿਸੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵੱਲੋਂ, ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਇਸ ਮਤੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਸਾਰੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰ ਇਸ ਮਤੇ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਸੀ। ਸੋ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵੱਲੋਂ, ਕਿਸੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਅਸੀਂ ਮੋੜ ਮੰਨ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ 1984 ਦਾ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸੀ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹ ਕਤਲੇਆਮ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਉਹ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਅਸੀਂ ਦੋਸ਼ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾਈ ਆ, ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ 1984 ਦੇ ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੋਊਗੀ, ਚਾਹੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਚਾਹੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਇਸ ਮਤੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਊਗਾ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਅਸੈਂਬਲੀ ਆ ਉਹਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਖੜੀ, ਇਨਸਾਫ਼ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਖੜੀ, ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਖੜੀ, ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਉਹਦਾ ਸਹਾਰਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਿਲੂਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਹਨੇਰੀ ਝੁੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਯੂਥ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿਰੁੱਧ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਜਾਊਗੀ, ਜਿਹਦਾ ਆਰੰਭ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ 25 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਐਲਾਨ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਦੋ ਨੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਇਹ ਉਹੀ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦਾ ਆਇਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਕਲੰਕ ਆ ਇਹ ਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ।
वो ये गल हुण तक परवाह ही नहीं करता कि पंजाब च नशे आ जिहड़े उहदी बहुतात आ, नशिया की सुनामी चल रही है, नशिया नाल पंजाब की जिहड़ी जवानी आ उह तबाह हो रही। अज तक उहने परवाह नहीं किया इस गल नूं, वो इस गल तो पूरी तरह मुनकर सी कि पंजाब दे विच नशे आ जिहड़े उह बिकदे आ। तो उस कारण जिहड़ा BSF के विरुद्ध भी इन्हां ने मतलब धरने दिते, तो जदों राहुल गांधी ने इस तरह की टिप्पणी की थी कि पंजाब का 70% नौजवान नशेड़ी हो गया, तो उहदे विरुद्ध जिस तरह मतलब एक दोषां दी मतलब एक तूफानी झड़ी लाई गई सी कि ये पंजाब नूं बदनाम करन दी गल है। सो हुण पहली गल तो यह कि सुखबीर बादल नूं मतलब सीधे रूप दे विच इस गल नूं प्रवान करना चाहिए कि वाकई पंजाब आ जिहड़ा वह नशियां कारण तबाही दे कंडे ते खड़ा, सानूं सारिआं नूं रल मिल कि इहनूं बचाउण दी लोड आ, पंजाब दे विचों नशियां दी सुनामी दा टाकरा करन दी लोड आ। ते अगली गल जिहड़ी आ कि पंजाब सरकार आ जिहड़ी सुखबीर सिंह बादल उहदे उप मुख्यमंत्री ने, सूबे दे गृह मंत्री ने, सो पंजाब सरकार जिहड़ी सीधे रूप दे विच नशियां दी बिक्री नूं नकेल पा सकदी आ, नथ पा सकदी आ, नशे बिकण तों रोक सकदी आ, उहदे वल्लों इस तरह दीआं रैलियां करनियां ने जिहड़ियां उह मैं समझदा कि सवाए ड्रामेबाजी तों कुछ नहीं। इही सुखबीर सिंह बादल ने किसे वेले कहा सी कि शराब आ जिहड़ी इह कोई नशा थोड़ा, इह मनोरंजन दा साधन आ। इसे ही सुखबीर सिंह बादल दी जिहड़ी सरकार आ ਉਹ ਠੇਕਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਾਬ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸਸਤਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਵਿਕਰੀ ਵਧਾਉਣ ਵੱਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਤਰਾ ਵਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਕੋਹਲ ਦੀ ਮਾਤਰਾ ਵਾ ਉਹ ਵਧਾਉਣ ਵੱਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ। ਅਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਠੇਕਿਆਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ 3300 ਕਰੋੜ ਬੋਤਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇਸ ਸਾਲ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਢਿੱਡਾਂ 'ਚ ਪਾਉਣੀ ਆ। ਸੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਥਾਪੜਾ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਨਸ਼ਾ ਮਾਫੀਆਂ ਨੂੰ ਥਾਪੜਾ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਂ ਕਹੀ ਆ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿ ਯੂਥ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ SOI ਜਿਹੜਾ SOI ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਵਿੰਗ ਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ SOI ਦੀ ਬਜਾਏ ਸਮੈਕ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਮਤਲਬ ਉਸ ਜਥੇਬੰਦੀ 'ਤੇ ਇੱਕ ਕਲੰਕ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੈਕ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਵਧੀਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ SOI ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਜੇ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ SOI ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ 'ਚ ਮੁਹਿੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੂਗੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹ ਸਵਾਏ ਹਾਸੇ ਮਜ਼ਾਕ ਅਤੇ ਠੱਠੇ ਤੋਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੰਭੀਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿ ਲੋਕ ਇਸ ਗੱਲ ਵੱਲ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਨਸ਼ੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਨਸ਼ੇ ਰੋਕਣ ਵੱਲ ਤੁਰੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਗੰਭੀਰਤਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਇਸ ਗੱਲ ਪ੍ਰਤੀ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ, ਪਰੰਤੂ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ 'ਚ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਊਗਾ। ਫਿਰ ਸਾਹਿਬ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਆ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਗਲਵਾੜੇ ਦਾ ਇੱਕ ਸਟਾਲ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਫਤ ਲਿਟਰੇਚਰ ਕਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਬਾਰੇ ਕਦੇ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਟ੍ਰੈਕਟ ਛਾਪ ਕੇ ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਪਿੰਗਲਵਾੜਾ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਛਾਪੇ ਸੀ ਉਹ ਵੰਡਦੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮੁਫਤ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੰਡਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਉਹ ਸਟਾਲ ਨੂੰ ਨਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਾਰ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਸਟਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੰਪਲੈਕਸ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਹੋ। ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਰਿਲੇਟਡ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਸੋਚ ਕਿੱਥੇ ਖੜੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਸਟਾਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਨ ਆ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅੜਚਨ ਪਾ ਰਹੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਲ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਹਟਾਏ ਜਾਣ। ਪਰੰਤੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 60 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਿੰਗਲਵਾੜੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਪਿੰਗਲਵਾੜਾ ਵਾ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਪਿੰਗਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਂਭਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਿਭਾ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੌਮ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ, ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਲਈ ਉਹ ਲਿਟਰੇਚਰ ਸਾਹਿਤ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰੀ ਵੰਡ ਕੇ ਫਰੀ ਛਾਪ ਕੇ ਫਰੀ ਵੰਡਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਣ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਅਕਤੀ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਫਰੀ ਮਤਲਬ ਸਹਿਤ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਟਾਲ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਜੇ ਕੋਈ ਲੈਣ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟਾਲ ਤੋਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵ ਮਿਲਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਤਜਰਬਾ ਹੰਢਾਇਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਉਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁਫਤ ਸਾਹਿਤ ਜੇ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਸ ਰੂਪ 'ਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਪਿੰਗਲਵਾੜਾ ਪਿਛਲੇ 60 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬੀਬੀ ਇੰਦਰਜੀਤ ਕੌਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਕਿ 1.5 ਕਰੋੜ ਦਾ ਲਿਟਰੇਚਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹਰ ਸਾਲ ਪਿੰਗਲਵਾੜਾ ਜਿਹੜਾ ਛਾਪਦਾ,
जिन्हों मुफ्त वंडिया जाता तो वो 70 लाख रुपये का जोड़ा साहित आ जोड़ा धर्म संबंधित आ इस स्टाल तो जोड़ा श्रोमणी कमेटी ने चुके हम बाहर सुटता इस स्टाल तो संगतान दरबार साहब च वंडिया जाता सी। सो जे हूँ अज असी ये कही कि दरबार साहब आ जोड़ा सुखबीर बादल की मलकीयत बन गया वो मालकी बन गई कि वह जो चाहे वो मुताबिक होगा सारा कुछ। दरबार साहब के साहित धर्म धर्म का साहित वंडना उन्हों लगता कि जी दरबार साहब का सहबण उन्होंने खराब किया जा रहा। सो आने वाले दिनों दे जे जो कुछ भी हो रहा उ दरबार साहब के हाले साढ़े सामने वो जड़िया अधूरिया गल् आ रही ने जिस तरह जी अंदर वो मीनाकारी से जी ठेके दी गई कार सेवा जी तो जड़िया पुरातन जी मीनाकारी हुई हुई है वह जो सरूप बदलना वा दर्शनी ड्यूटी के दरवाजे की गल। सो इस तरह दिया धर्म के जरा सीधा दखल दिता जा रहा वा तो जी मालकी जी हिटलरी सोच आ जी थोपी जा रही आ मैं समझदा कि वो आ जरा पिंगलवाड़े का जरा धर्म वाला साहित्य जरा लिटरेचर बंडन वाला स्टाल उन्होंने चुकया वा चुक के बाहर सुटिया वा वो बहुत बड़ी गंभीर चुनौती आ कौम लई भावें कि पिछले 2 दिनों तो बीबी इंदरजीत कौर तो होर सिख संगत इस गल नू लैके उत्थे धरने ते बैठिया ने कि जदों तक श्रोमणी कमेटी वापस उस स्टाल नू उत्थे पहली जगह ते नहीं स्थापित करती ये धरना उन्हां दा निरंतर जारी रहूगा। परंतु दूसरे पासे सानू पता कि जिहड़े समय दे हाकम आ उन्हां दी सोच ते हंकार आ जिहड़ा ओह किन्ना भारू हो चुका। सो ये जिहड़ी घटना वा ये साडे सामने इहदे लई कौम नू मैं समझदा कि बेहद चिंतित भी तो चेतन होने की भी वड्डी लोड़ है। सिख जथेबंदियां ने जिहड़ियां वह इस गल लई सरकार नूं ते श्रोमणी कमेटी नूं मजबूर करन कि वह जिहड़ा पिंगलवाड़े वाला स्टाल है जिथे धर्म का साहित आ जिहड़ा धर्म नाल संबंधित किताबां ने जिहड़ियां वह मुफ्त वंडियां जांदियां सी वह द्वारा जिथे पहली थां ते सी उहनूं उत्थे ही स्थापित किया जाए ताकि जिहड़ा दरबार साहब जांदा वा घट्टो घट्ट उहनूं साडे धर्म बारे कुछ ज्ञान आ जिहड़ा वह प्राप्त साहित तो होना लिटरेचर तो होना। सो असी उस गल नूं दूर कर रहे हैं तो इहदा आने वाले समय दे विच साडी पीढ़ी आ जिहड़ी पहले ही मतलब दूर जा रही है धर्म तो अजिहियां जिहड़ियां कारवाइयां ने उह उहनूं होर दूर करनगियां। सो इस घटना का हर सच्चे सिख नूं मैं समझदा कि पूरे जोर शोर दे नाल इहदा विरोध करना चाहिए तो हर हिले ये कोशिश करनी चाहिए आ कि वो स्टाल आ जिहड़ा पिंगलवाड़े का जिथों धर्म का साहित आ जिहड़ा धर्म बारे किताबचे ने जिहड़े वो मुफ्त वंडे जांदे सी वो द्वारा उत्थे ही स्थापित होवे ये बेहद जरूरी है। बिल्कुल जी जे उस जगह नहीं तो बिल्कुल किसी ढुकवी जगह पर बिल्कुल पहला भी असं देखते हैं कि बिल्कुल ढुकवी जगह पर जिथों दरबार साहब से असी मतलब दाखिल हो रहे हैं बिल्कुल वो कॉर्नर पर आओ किसी वो अड़चन च नहीं है कितने वो रुकावट पाने वाला नहीं है बिल्कुल वो जिते असी दरबार साहब लिए दाखिल होंगे ताकि बंदा जरा दाखिल हो रहा वा जो बाहर आ रहा वा वो उस स्टाल के अगों लंघे तो जो कुछ भी मतलब वो मन च जी इच्छा जागती है जिस तरह का साहित सामने पिया अपना लैके जाए घर से बच्चों को अगों पढ़ावे। बिल्कुल जी तुहाडी गल बिल्कुल दुरुस्त आ। अगली जी खबर है कि पंजाब दे विच आपां देखदे आ नित बहुत दुखदाई घटनावां वापरदियां ने कितने गोली चल गई कितने कृपाना चल गई इस तरह की गुंडागर्दी जी दिन दिन वही जा रही है ये बारे तुम की कहना चाहोगे। देखो परमजीत सिंह जी मतलब तुम रोजाना दी खबर पढ़ो वो 2-4 खबर ने जिहड़ियां साढ़े को इस तरह दियां कि दिन दिहाड़े जी गुंडागर्दी आ दिनों दिन मतलब बढ़ रही है शरेआम जिहड़ियां गोलियां ने चल रही ने इत्थों तक कि जेलां च शरेआम गोलियां चलन लग गईयां उस तो अलावा कल बटाले च एक विद्यक संस्था के बाहर शरेआम गोलियां चलिया ने। सो इस तरह पिछले 3-4 दिनों के शरेआम जिहड़े मतलब कतल होए ने चाहे वह अणख लई होए ने चाहे किसी शरेआम जिहड़े कतल मतलब बाजारां भेरे बाजारां च होए ने। सो इस तरह दियां जिहड़ियां गुंडागर्दी वालियां घटनावां ने उह पंजाब च निरंतर वध रहियां ने जिहड़ियां इह दसदियां ने कि जिहड़े अजिही बिरती वाले लोग ने उहनां दे मन तो जिहड़ा अमन कानून का जिहड़ा पुलिस प्रशासन का डर सी वह खत्म हो गया क्योंकि गल सामने ये आ गई कि किसी ना किसी नूं हर किसी व्यक्ति नूं जे असीं गल करिए कि उहदी किते ना किते जाके तार आ जिहड़ी सियासी धिर नाल सियासी आगू नाल जुड़ जाती आ वह अपनी उस तार का अपने उस थापड़े का सहारा लैके अजिही गुंडागर्दी वल मतलब अशियात हुंदा कि मैनूं की होजू
10 दिन जेल रहा हूँ जमान तो जो बाहर आजू किसी ने कहना कुछ कहना वा किसी ने कुछ पूछना वा। सो इस तरह की जी गल खास करके मैं समझदा कि ये जो नशा वा जे साडे नशेड़ी नौजवान ने उन्होंने जी हिंसक प्रवृत्ति हो जाती है वह भी जिम्मेवार आ। तो दूसरे पास जो सियासी थापड़ा भी थोड़ी वाह हवा वाल कोई नहीं देख सकता वो कारण भी इस तरह दटनावान ने जड़िया उन्होंने निरंतर वाधा हो रहा। तो जे दो दिन पहला जी जगराओं इलाके की साढ़े भी घटना सी कि एक पाठी सिंह है बेचारा जिहड़ा पिंड की पंचायत का मैंबर भी है दलित भाईचारे नाल संबंधित आ वह पिछले मतलब तकरीबन 2 साल तो निरंतर मतलब उस दे पिंड च जिहड़े बंदे समैक बेचण वाले से चीटा बेचण वाले से उन्हां दा विरोध कर रहा है भी तुसीं पिंड दे मुंडिआं नूं खराब कर रहे हो। तो पहला भी वो हमला होया उदों भी मतलब SSP तक पहुँच की गई तो उत्थे जगराओं के असी माफिया के विरुद्ध एक रोस मार्च किया आके भी उन्हें बेचारे ने अपनी जी इस तरह की दुख भरी कहानी सी कि मैं उन्होंने रोकदा वा तो मेरे ते उन्हां वल्लों अत्याचार आ जिहड़ा मैनूं धमकियां दित्तियां जा रही ने। सो उस वेले भी वो सारी गल पुलिस प्रशासन तक गई सी उस व्यक्ति बेचारे पिंड तो जो आ रहा है तो माफिया नाल संबंधित लोगों ने जिन्हां च पिंड दा सरपंच आ जिहड़ा अकाली सरपंच आ वह भी शामिल आ उन्होंने कुट के उहदियां दोन्हें लत्तां तोड़तियां तो वह अज हस्पताल च पिया। तो उन्होंने दोषियों गिरफ्तार कराउण दे लई मतलब इलाके दे लोगों नूं सड़क ते जाम लाउणा पिया। जे मतलब इलाके दे लोग उहदे हक च ना खड़े हुंदे तो किसी ने पुछना नहीं सी किसी नूं कि कौन उहदे ते हमला कर गया की होया की नहीं होया बेचारा तो दुख भोग के अपना की उहदा हाल। सो ये पोजिशन आ जिहड़ी ये साडे सामने आ चुकी आ कि अज पंजाब दे विच जदों असीं ये गल करदे आ कि माफिया दा राज आ जंगल दा राज आ तो वो इस तरह दीआं घटनावां ने उहदी पुष्टि करदीआं ने। तो आने वाले दिनों के जी भयानक तस्वीर आ जी मैनू तो फिलहाल ये दिसदा कि होर काली होंगी जाऊगी क्योंकि हाले कोई नत्थ पाउण वाली ना कोई ताकत तो ना किसी की सोच आ जी मैनू इस पासे दिखाई नहीं दे रही। बहुत दुखदाई गल है बहुत दुखदाई गल है। हिरा साहब अगली जी खबर आ वह कांग्रेस के नाल जुड़ी हुई है कि कांग्रेस ने मैनू लगता निजी तौर पर कि बड़ा घटिया एक बयान दिता कि जिहड़ा मोदी का विदेश दौरा वह मंगते का दौरा वा इस तरह जी शब्दावली आ सभी शब्दावली तो नहीं लगती वह मंगते का दौरा कहूँ तुम कि ये बारे की कहना चाहो। देखो वो पिछे उन्होंने एक बड़ी मतलब अहम जे ठोस कारण दिता वा कि मोदी ने जो जर्मन के अपना भाषण दिता वा तो उन्हें ये शब्द कहे ने कि हुण भारत इस स्थिति दे विच पहुँचदा जा रहा वा कि उन्हूं बाहरों मंगण दी लोड़ नहीं रहेगी। मतलब उन्हें मतलब बिग शब्द आ जिहड़ा उन्हें जिन्हों असी पखा भीख की जिहड़ी गल कीती आ उन्हें इस शब्द की वरतों की आ कि हुण असी भिखारी नहीं रहांगे हुण असी साडे असी इस ते पहुँच रहे हैं कि सानू मंगण की लोड़ नहीं रहेगी। सो वो जिहड़ी उन्हें वो शब्दावली वरती आ क्योंकि सियासी धिरां ने जिहड़ियां फिर वो तो तुहानू पता ही आ कि उन्होंने उन्होंने तो मीन मेख आ जिहड़ी वो कढ़नी हुंदी आ कि दूसरे की मतलब नुक्ताचीनी करन लई उन्होंने कोई ना कोई नुक्ता वा जिहड़ा वो लभना चाहिए। सो कांग्रेस ने मोदी के उन्होंने शब्दों मतलब फड़िया वा तो उन्होंने शब्दों पर जोड़ा ये बाब मेला जो खड़ा किया गया कि मोदी है जोड़ा उन्हें जोड़ा देश का अक्स अक्स है जोड़ा वो विदेशों के जाके ये गल करके कि हूँ तक भारत आ जोड़ा वो भीख मग के ही गुजारा करता रहा। सो ये जी गल मोदी वालों कही गई है किस संदर्भ में कही गई है भावें कि हाले वो असी उस बारे पूरी खुल के गल आ जी जी वो पूरी भाषण की चीरफाड़ करके ही कर सकते हैं परंतु उपरली नज़र च वो वालों अजिहे शब्द कहने तो बाद कांग्रेस ने वो ये हल्ला बोलिया कि मोदी ने जाके मतलब एक मंगत्या वाला रोल आ जोड़ा भिखारियों वाली गल करके जो मंगत्या वाला रोल आ जोड़ा वो नवाया। बिल्कुल जी हिरा साहब अज के इतिहास बारे साडे दर्शकों को कोई जानकारी दो। देखो अज का इतिहास है जिहड़ा साडा उहदे च दो तीन घटनावां ने जिहड़ियां उह साडे सामने ने। पहली साडे सामने वह घटनावां के अज दे दिन जदों आजादी की जंग चल रही सी ते उस वेले जिहड़ा अकाली दल वल्लों एक मता सी जिहड़ा उह पास किया गया सी विशेष रूप दे विच जिहड़ा उस वेले एक्ट बनाउण जा रही सी अंग्रेज सरकार जिहदे विच मतलब दो कौमां दी थ्योरी सी
तीसरी कौम की उन्होंने मतलब चर्चा नहीं सी की, सिर्फ हिंदू तो मुसलमान की थ्योरी सी। सो उस तीन कौमों की थ्योरी बनाने के लिए अज के दिन अकाली दल ने एक जड़ा मता भी पाया सी, संघर्ष का ऐलान भी किया गया कि जे मतलब अंग्रेज सरकार ने जा हिंदू तो मुसलमान जोड़े उस कमेटी के शामिल ने, जे उन्होंने मतलब इस देश की वंड करनी है तो वह तीन कौमों की थ्योरी थी। सो देश की वंड आ जी भावें कि वो सिखा कोई हिस्सा नहीं मिले, परंतु अज के दिन वो जिहड़ा मता पास किया गया सी उहदे नाल ये जरूर प्रमाण कर लिया गया कि इस देश दे विच जे हिंदू तो मुसलमान है तो उन्होंने नाल नाल सिख भी बतौर कौम शामिल है। सो सिखा की जिहड़ी कौम के तौर पर आजाद वक्री अडरी होंद आ जिहड़ी वह प्रवान की गई सी। बहुत अहम जानकारी दिती है जी प्यारे दर्शको, यह साडा प्रोग्राम खबर ते विचार, इस दे नाल ही सानू दे इजाजत, आओ फतेह दी सांझ पाईए। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।